जब कुछ ना कर पाओ तो सब्र करना। अपने मन का सारा बोझा कायनात के कंधों पे रख देना। जो तुमसे नहीं संभल रहा उसे वक्त संभाल लेगा। तुम अपना ध्यान रखना, तुम्हारे जख्मों का ध्यान वक्त रख लेगा। जब कुछ ना कर पाओ तो इंतज़ार करना। जो तुम्हारा है वो तुम तक पहुंचने का रास्ता ढूंढ रहा होगा। जो तुमसे खो गया तुम उसका केवल रास्ता होगे। शायद वो कहीं और जा